ये जो सामने से जो लाइन आ रही है ये अलवर जयपुर से आ रही है, बांदी कोई 200। ये जो सामने से जो लाइन आ रही है ये बांदी कोई अलवर दौसा जयपुर होते हुए आ रही है। इस लाइन पर जा रहे हैं, ये रिंगस जा रही है।